अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इशफ़ाक़ अहमद और बिज़नेस स्टूडेंट चैनल पर आप तमाम नाज़रीन को खुशामदीद कहता हूं। जी नाज़रीन, आज जो बिज़नेस का आइडिया मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूं, ये है कार वॉश का बिज़नेस। नाज़रीन, ये बहुत अच्छा बिज़नेस है। इसकी फ़िज़िबिलिटी रिपोर्ट मैं आपसे अभी शेयर करने जा रहा हूं। नाज़रीन, इस बिज़नेस को हम दो तरह से कर सकते हैं। एक इसका ये तरीका है कि हम अपनी बिल्डिंग को परचेज़ करें, उसके ऊपर इसकी इन्वेस्टमेंट करें, इसके ऑफ़िस को बनाएं, इसके अंदर कंप्रेसर लगवाएं, इसके अंदर जो चीज़ें दरकार हैं वो सारा सिस्टम इसके अंदर लगाएं और अपना बिज़नेस को रन करना शुरू करें। दूसरा इसका सिस्टम ये हो सकता है कि हम पेट्रोल पंप पर रेंट पर ये चीज़ लें। उसके अंदर ये हर चीज़ अवेलेबल होती है, लिफ्ट वगैरह हर चीज़ उसके अंदर अवेलेबल होती है। सिर्फ हमें अपना काम को शुरू करना होता है। नाज़रीन, सबसे पहले आइडिया की तरफ आते हैं। पहला आइडिया ये है कि इसके अंदर हमने बिल्डिंग को अगर रेंट पे लेंगे, उसके अंदर फिर हम लोगों ने एक हाइड्रोलिक सिस्टम लगवाना है जिसकी कॉस्ट 1.5 लाख रुपए है। इसके बाद इसके अंदर कंप्रेसर लगवाना है जिसकी कॉस्ट 50,000 रुपये है। फिर इसके अंदर नाज़रीन हमें एक हौज़ी बनवानी है, इसके तकरीबन 50,000 रुपये की इसकी कॉस्ट बनेगी। फिर इसके अंदर हमें वाटर पंप लगवाना है जिससे हमें पानी गाड़ियों को धोना होता है। फिर इसके अंदर हमें नाज़रीन वैक्यूम क्लीनर की ज़रूरत होगी, कुछ टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी। नाज़रीन, ये सारी कॉस्ट मिलाकर तकरीबन ये 4 लाख रुपए की कॉस्ट बनती है। अच्छा, अगर हम दूसरी तरफ आएँ कि हम लोग सिर्फ इसे रेंट पर ले लें, मैं सुजेस्ट भी ये करता हूँ कि कोई कारोबार नए से स्टार्ट करना होगा तो हम इसे किसी पेट्रोल पंप पर, किसी जगह पर जो है इसे रेंट पर ले लेते हैं, जिसके अंदर ये हमें सारी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हर चीज़ अवेलेबल होगी और हम लोग इसमें काम को शुरू करेंगे। नाज़रीन, इसके अंदर हमें लेबर की ज़रूरत पड़ेगी जो कि हम लोग इस फिज़िबिलिटी रिपोर्ट के हिसाब से सजेस्ट करते हैं कि हमें 4 लेबर्स की ज़रूरत पड़ेगी, 4 लोगों की या 4 लड़कों की ज़रूरत पड़ेगी जो गाड़ियों को वॉश करेंगे। नाज़रीन, इसमें यह है कि हम लोग इसको काम या बिज़नेस ये बहुत सारे लोग कर रहे हैं, लेकिन हम इसे थोड़ा सा जिद्दत देते हैं। इसके अंदर थोड़ी सी बेहतरी पैदा करते हैं कि हम लोग कुछ पैकेजेस अनाउंस कर देते हैं कि आप अपना महीने के अंदर अपनी गाड़ी को हम 2,000 रुपये का पैकेज देते हैं कि 2,000 रुपये की हमारी कॉस्ट होगी और आप इसके अंदर जितनी दफ़ा मर्ज़ी गाड़ी को धुलवा लें। ना जी, ये सिर्फ कहने की बात होती है, कितनी दफ़ा धुलवा सकता है कोई आदमी गाड़ी? एक महीने के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा 3 से 4 दफ़ा धुलवाएँगे। 3-4 दफ़ा की धुलवाने की कॉस्ट तकरीबन जो है आमतौर पर मार्केट में गाड़ी जो कार धोई जाती है 400 रुपये की फुल सर्विस होती है। 4 दफ़ा भी अगर किसी गाड़ी धोती है तो चार्ज होगा 1,600 रुपये। कोई बहुत ज़्यादा शौकीन होगा, 1 या 2 महीने में वो आपसे 4 दफ़ा या 5 दफ़ा धुलवा लेगा, इसके बाद वो गाड़ी नहीं धुलवाएगा इस महीने के अंदर। फिर ये है कि वो हमारा पैकेज बन जाएगा, हम लोगों पर मंथ में कॉस्ट उसकी पेमेंट आनी शुरू हो जाएगी। इसका दूसरा ये होता है कि हम कंपनियों से रब्ता करें कि उनकी गाड़ियों को हम वॉश करेंगे, वो अपनी गाड़ियाँ हमारे पास भेजें, उनमें हम डिस्काउंट कर देंगे। ठीक नाज़रीन, गाड़ी की वॉश की जो कॉस्ट है 400 रुपये पर गाड़ी होती है फुल सर्विस की। 300 रुपये हाफ सर्विस की गाड़ी की हम लोग पे कॉस्ट लेते हैं। इसके अलावा मोटरसाइकिल की सर्विस जो होती है वो 80 रुपये की होती है। नाज़रीन, एक पेट्रोल पंप पर जो है CNG स्टेशन हो या पेट्रोल पंप पर हो, वहाँ पर हमें कार वॉश का जो पॉइंट है वो हमें फुली इक्विप्ड जिसके अंदर तमाम मशीनरी अवेलेबल होती है, वो हमें तकरीबन 70 से 80 हज़ार रुपये में मिल जाता है। कोई अच्छा पॉइंट पे मिल जाता है 70 से 80 हज़ार रुपये में, जो कि मेन रोड के ऊपर होता है पेट्रोल पंप। उसमें ऐसा इलाका करीब हो जिसके अंदर गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा हों, लोगों के पास हर घर में गाड़ी हो, तो वो ये पॉइंट बिल्कुल सूटेबल होता है। अच्छा नाज़रीन, अगर देखा जाए कि एक गाड़ी हम लोग एक दिन के अंदर 20 गाड़ियाँ धोते हैं जो कि 400 रुपये कॉस्ट है। ये 4 ज़रब 2 4 ये बनता है 8,000 रुपये कॉस्ट इसकी बनती है। इसी तरह मोटरसाइकिलें हैं, अगर हम 12 मोटरसाइकिलें धोते हैं 12×8 = 96, तो ये 960 या 1,000 रुपये बनता है। 8,000 वो और 1,000 ये, तकरीबन 9,000 रुपये ये हमारी डेली की आमदनी है। इसमें से 9,000 रुपये बनता है और 30 को अगर 9 ज़रब 30 करें, यानी कि एक महीने के साथ उसके मल्टीप्लाई करें, 2,70,000 रुपये बनता है। नाज़रीन, अगर ये हमने रेंट पे जगह ली हुई हो तो हमें इसकी जो कॉस्ट है 80,000 रुपये इसकी कॉस्ट लगाते हैं, 40,000 रुपये इसकी लेबर लगाते हैं। 40,000 और 80 1,20,000 रुपये बनते हैं। नाज़रीन, 1,20,000 और 80,000 2
और 180 और तकरीबन ये हमारा 2,10,000 या 2,15,000 रुपये हमें इसकी बचत होती है, जो कि ये बिज़नेस हम लोगों ने पेट्रोल पंप पर रेंट पर लेकर किया। अच्छा नाज़रीन, इसके अंदर ये है कि अगर हम अपने बिज़नेस में अपने पॉइंट पर करें तो जो 70-80 हज़ार रुपये किराया है, अगर ज़मीन भी हमारी अपनी है तो वो भी इसके अंदर बचत में शामिल हो जाता है। नाज़रीन, ये छोटे पैमाने पर मतलब हम लोग रेंट पर लेकर कारोबार करते हैं। इसमें हम लोगों ने जो टीम रखनी है, जो हमारे लोग लेबर के काम करेंगे वो वर्दी पहन कर करेंगे ताकि एक अच्छा इंप्रेशन कायम होता है। गाड़ी को अच्छी सफाई करेंगे तो ये हमारा बिज़नेस बहुत ज़बरदस्त चलेगा। नाज़रीन, ऐसा बिज़नेस जो हम 70-80 हज़ार रुपये रेंट देकर या लाख रुपए तक भी रेंट अगर देना पड़े देकर 1.5 से 2 लाख रुपये महीना कमा सकते हैं। नाज़रीन, इसकी ड्यूटी टाइमिंग थोड़ा लंबी हो सकती है कि हम इसे 12 घंटे पे काम करेंगे। हर आधे घंटे के बाद आधे घंटे में या 35 मिनट में एक गाड़ी वॉश होती है। इस हिसाब से भी गाड़ियां आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि एक दिन में कितनी गाड़ियां बनती। 12 घंटे में होंगी तो ये 24 गाड़ियां बनती हैं। हम लोगों ने कॉस्ट लगाई है कि इसके अंदर हम लोग 20 गाड़ियाँ वॉश करेंगे। कुछ इसके अंदर सर्विस गाड़ियों की कॉस्ट ज़्यादा भी होती है। मतलब अगर हम लोगों ने देखा जाए कि हाईएस्ट जो है वो 500 रुपये लेते हैं। इसके अलावा एक कोई गाड़ी है, बस है, उसके ज़्यादा होते हैं। कोई डाला है उसकी और कॉस्ट होती है। कोई कार, छोटी कार है, उसकी और कॉस्ट होती है। मोटरसाइकिल की कॉस्ट और होती है। एवरेज कॉस्ट हम लोगों ने ये लगाई है गाड़ियों की कि 400 रुपये में ये गाड़ी हम लोग वॉश करेंगे और इसका हमें महीने में 1.5 लाख रुपए से लेकर 2 लाख रुपए तक मार्जिन हमें मिलेगा। नाज़रीन, ये बिज़नेस बहुत ज़बरदस्त बिज़नेस है। इसमें हम लोगों ने इन्वेस्टमेंट भी कम की है और पर मंथ रनिंग वाला बिज़नेस है, जिसमें डेली की डेली आमदनी हो रही है, डेली का डेली एक्सपेंस है। एक्सपेंस इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है। मतलब बिजली का बिल जो है वो 4 से 5 हज़ार रुपये बिजली का बिल आता है, जिसमें सिर्फ एक मोटर चलती है। बाकी लिफ्टर है, लिफ्टर की कॉस्ट जो है वो एक दफ़ा फिक्स हो गया तो उसके बाद उसके अंदर ऑयल डलता है, जो कि ऑयल है 150 लीटर जो है ना तकरीबन ऑयल डलता है। लेकिन 150 लीटर ऑयल डलता है, लेकिन ये हर रोज़ या हर महीने नहीं चेंज करना होता है, इसे लॉन्ग टर्म पीरियड के बाद चेंज करना पड़ता है। नाज़रीन, मैं समझता हूँ कि ये बिज़नेस करने का बहुत अच्छा ये तरीका है कि हम इसे रेंट पर लेकर करें, ना कि अपनी प्रॉपर्टी परचेज़ करके करें। हाँ, 6 महीने या साल के बाद जब हम लोग इस लेवल पर आ जाएं तो फिर हम अपनी जगह भी परचेज़ कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा बिज़नेस आइडिया पसंद आया होगा। अगर मेरा बिज़नेस आइडिया पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इंशाल्लाह जल्दी आपके सामने किसी नए बिज़नेस के साथ हाज़िर होंगे। तब तक अल्लाह हाफ़िज़।